दोस्तों आज मैं गया था एक्वेरियम शॉप पर मॉली फिश लेने। यहाँ पे और भी वैरायटी की फिशेस थी। मैंने अपनी मॉली फिश पैक कराई और मैं आ गया फिर अपने घर पहुंच के फिर मैंने 30 मिनट का एक्लिमेशन करा और फिर मैंने छोड़ा इनको धीरे धीरे करके अपने टैंक में।